सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रियलमी डिवाइस में ब्लूटूथ नेकबैंड में अगर आपको प्रॉब्लम आता है, लाइक आपने अपने रियलमी डिवाइस में ब्लूटूथ नेकबैंड को कनेक्ट कर लिया है बट आपको साउंड नहीं आता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके रियलमी के डिवाइस में, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने रियलमी डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम न करे तो आपको जाना होगा अपने रियलमी डिवाइस की सेटिंग्स पे, एंड सेटिंग्स में जाने के बाद जो है आपको क्लिक करना होगा एडिशनल सेटिंग्स पे। स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करिए, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें और सिंपल आप अपने रियलमी डिवाइस की जो नेटवर्क सेटिंग्स होती है जिसमें कि ब्लूटूथ भी इंक्लूडेड रहता है, आपको नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करना है। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम्स आ रही थी, सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। ठीक है, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।